खरगोश व नीली चिड़िया। सनी मीरो के दिल में एक छोटा खरगोश था जिसका नाम बेंजामिन था। बेंजामिन को खेलना बहुत पसंद था, लेकिन वह बहुत शर्मीला भी था। एक धूप वाली सुबह बेंजामिन ने अपने बिल से बाहर झांका और देखा कि अन्य छोटे जानवर एक साथ खेल रहे हैं। काश मैं उनके साथ खेल सकता, लेकिन मैं बहुत शर्मीला हूँ, बेंजामिन ने उदास होकर कहा। अचानक उसने देखा कि एक छोटी ब्लूबर्ड एक शाखा पर एक रसदार बेरी तक पहुंचने के लिए संघर्ष कर रही है। चिर्प चिर्प, ब्लूबर्ड ने परेशान होकर चिल्लाया। बेंजामिन जानता था कि उसे मदद करनी होगी। वह पेड़ के पास कूद कर गया और अपनी मजबूत टांगों का इस्तेमाल करते हुए तने को जोर से धक्का दिया। बेंजामिन ने पूरी ताकत लगाकर जोर से धक्का दिया। पेड़ थोड़ा हिला और बेरी सीधे ब्लूबर्ड की चोंच में गिर गई। चिर्प चिर्प, धन्यवाद, ब्लूबर्ड ने आभार व्यक्त किया। अन्य जानवरों ने खेलना बंद कर